सो गाइस, मैं जस्ट बाइक सर्विस सेंटर से लेकर आ रहा था। मैंने काफ़ी वीडियोस देखे, रिव्यूज़ देखे, यूट्यूब पे भी काफ़ी लोगों का मैंने देखा कि उनका जो आवाज़ आ रहा था नॉइज़ का इंजन से, मतलब इंजन नॉइज़ बहुत ही अलग, एक टिकिंग सी साउंड आती थी। तो उसके लिए मैंने दी थी, बट वो कह रहे सेकेंड टाइम कि दे हैव डिनाइड, कि कह रहे कि इंजन का आवाज़ ये आइडेंटिकल नॉइज़ है, ये सारे इंजन से आता ही है, उसका नेचर है वैसा, कुछ नहीं हुआ है। लेट्स होप सेकेंड टाइम। मुझे तो बहुत इरिटेट करता था वो साउंड, तो मैंने वापस जाके दे दी थी। तो ये आवाज़ है जो कि मैं ऑलरेडी 2 बार सर्विस सेंटर में दिखा चुका हूँ, बट एज पर दैन ये आइडेंटिकल आवाज़ है। फ़िलहाल 2 दिन से बाइक वर्कशॉप में है। टेक्नीशियंस आर वर्किंग ऑन इंजन नॉइज़ इशू। विल गेट द फीडबैक टुमारो।